अगर ईवी खरीद चुके हो या खरीदने वाले हो तो ये ध्यान से सुनना, बड़ा नुकसान होगा अदरवाइज। कैसा नुकसान? तुम्हारे पास चाहे ईवी स्कूटर हो चाहे कार हो, इस बात को ध्यान से समझो। जब गाड़ी का इंश्योरेंस ले रहे हो तो उसमें इलेक्ट्रिकल सर्ज प्रोटेक्शन करके कवर आता है, वो एडिशनल कवर होता है, बेस कवर में शामिल नहीं है। अगर वो नहीं लिया तो क्या क्या हो सकता है समझो। कभी गाड़ी में चार्जिंग के टाइम पे एक्सेस हीटिंग हुआ, या कभी शॉर्ट सर्किट हुआ, या कभी चार्जिंग के टाइम पे पानी आ गया, उसकी वजह से डैमेज हुआ। ऐसे सारे इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स की वजह से अगर गाड़ी को कुछ डैमेज होता है और तुमने इलेक्ट्रिकल सर्ज सिक्योर नहीं लिया हुआ है तो तुमको कवर नहीं मिलेगा बॉस, ध्यान रखना। मोस्टली सारी इंश्योरेंस कंपनीज ये वाला प्रोटेक्शन दे रही हैं। ध्यान से चेक करो अपनी पॉलिसी में कि ये वाला प्रोटेक्शन कवर्ड है नहीं है। नहीं है तो पक्का कराओ अगले बार रिन्यूअल।